जंगल में सर्वाइवल के दौरान अगर आपको एक मोमबत्ती तैयार करनी है तो आप इस तरीके से तैयार कर सकते हो। मोम को लेकर आप मेल्ट कर लीजिए आग के ऊपर रख के, फिर आपको फेंटा की एक कैन चाहिए, उससे आप काट कर एक मोमबत्ती का सांचा बना लीजिए। सांचा बनाने के लिए आपको उसे कई टुकड़ों में काटना पड़ेगा, फिर आप उससे रस्सी से बांधकर एक सांचा तैयार हो जाएगा आपके लिए। आप फिर उसमें एक धागा लगा सकते हो। धागा धागा लगाकर आप उससे फिर मेल्ट किया मोम डाल दीजिए, फिर आपकी मोमबत्ती तैयार है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल।